अमरीकी वजीर खारजा एंटोनी ब्लिंकन ने कहा कि अफगानिस्तान से अमरीकी फौजियों का इनखला बाडर इंतज़ामिया के चीन पर वसाइल मरकूज़ करने के मकसद की तकमील करता है एक और अली अमरीकीदार ने कहा कि अब वक्त आ गया है कि अफगान अवाम अपना इकतदार खुद संभालने की कोशिश करे ब्लंकन ने इतवार को ए बी सी को बताया दहशतगर्दी का ख़तरा दूसरी जगहों पर चला गया है और हमारे अपने एजेंडे में और भी बहुत अहम चीज़ें हैं जिसमें चीन के साथ ताल्लुकात भी शामिल हैं यही वो जगह है जहां हमें अपनी तवानाई और वसाईल पर तवज्जो मरकूज करनी होगी उन्होंने कहा कि अलकायदा की नुमाया तौर पर पस्ती हुई है उन्होंने इस खत से को भी रद्द किया कि हो सकता है कि अमरीकी इंटेलिजेंस अफगानिस्तान में पाए जाने वाले दहशतगर्दी के खतरात से ला हो सदर जो बाइडेन ने बुध को कहा कि अमेरिकी अफवाह सितंबर 11 2001 के हमलों की 20वीं बरसी तक पूरी तरह से अफगानिस्तान से दस्तबरदार हो जाएंगी और कहा है कि अब वक्त आ गया है कि अमरीका की हमेशा की जंग को ख़त्म किया जाए